तो स्वागत है आप सबका तुम्हारे भाई के चैनल में जिसका नाम है मैटवे गेमिंग। जी हाँ, मैं वापस आ गया। तो आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं इसका टडडैंग। तो हमने मंगाया है रेजर का ब्लैक शार्क V2X वाइट एडिशन। जी हाँ, ये मैंने इसीलिए मंगाया है ताकि अपना गेम प्ले इम्प्रूव हो जाए, जिससे अपन करेंगे बादशाह गेम प्ले। ओके, तो सबसे पहले हम इसका अनबॉक्सिंग करेंगे। तो इसका जो बॉक्स पैकिंग है वो नेक्स्ट लेवल है। अच्छा, ऐसा विषय है, दिख रहा है ना आप सबको? आईचा आवाज ये इधर गिर गया नहीं। तो इसके साथ कुछ पुस्तकें दी है जिसका हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। असली माल यहाँ पे छुपा है। तो इसकी ये ऐसी पैकेजिंग है। इसके अंदर हेडफोन है ऑब्वियसली है। तो बॉक्स के अंदर क्या मिला है हमें? तो ओके, सो इसके साथ हमें एक कनेक्टर मिला है, 2-in-1 कनेक्टर। ऑक्स केबल दिया है जो उसकी लेंथ है आई थिंक 2.5 मीटर की। इसके साथ ये सिलिकॉन छोड़ दो। अच्छा, ये इसके साथ एक कपड़ा भी दिया है। कपड़ा नहीं है, सॉरी, इसको हम कहेंगे इस हेडफोन की बैग दिया है। तो इसके अंदर हम ये थैली के अंदर रख सकते हैं कभी भी इस्तेमाल होने के बाद, क्योंकि ये वाइट है, ठीक है। तो वाइट इसीलिए लिया है क्योंकि अपना सेटअप भी तो पूरा वाइट है और मैं मतलब बहुत जल्दी वाइट एडिशन लेके आने वाला हूँ। टैडैंग! तो ये है हमारा रेजर का ब्लैक शार्क V2X। इसके साथ ये हमें एक माइक दिया है। इस माइक, ये हेडफोन लेने का मेरा एक पर्पस ये था ना कि इससे अपना वॉइस, जो कि अपना वॉइस काफ़ी बहुत ही बेहतरीन है, तो इसीलिए मैंने ये हेडफोन मंगाया। इससे अपनी वॉइस क्वालिटी, माइक की क्वालिटी और भी इम्प्रूव हो जाएगी। इससे हम और भी गहरी बातें कर सकते हैं जैसे हम स्ट्रीम में करते हैं। तो आप देख सकते हो इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। इसका कुशन काफ़ी अच्छा है। मैं पहन के और एक बार इसका टेस्ट करके आप सबको दिखाऊंगा कि कैसा है इसका। तो इसकी भी वायर बहुत बढ़िया दिया है यार। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी मुझे रेजर वालों। तो इसकी भी लेंथ काफ़ी बड़ी है। तो इसके साथ इसको अटैच करने के बाद बाप रे, इसकी लेंथ कितनी बढ़ जाएगी भाई। बहुत ही प्यारा, बहुत ही औसम। तो इसका कुशन क्वालिटी आप देख सकते हो यहाँ पे कितना मस्त। इसको मुझे पता नहीं इसको क्या बोलते हैं, बट साइड से लेदर है, ऊपर से भी पूरा लेदर दिया है, यहाँ से भी पूरा वाइट लेदर है। जो कि वाइट बहुत जल्दी गंदा हो सकता है, लेकिन हम आशा करते हैं कि हम इसे प्यारा रखेंगे। तो यहाँ पे इसका वॉल्यूम का बटन है जिसको हम कम ज़्यादा कर सकते। यहाँ पे माइक का बटन दिया है, माइक को म्यूट अनम्यूट कर सकते। तो बस यही है, लेकिन दिखने में काफ़ी प्रीमियम, काफ़ी प्यारा है। और इसका जो कुशन क्वालिटी है ना गाइस, मैं आपको बता नहीं सकता। आपको एक बार ट्राई करना चाहिए। अगर आप हेडफोन देख रहे हो ये बजट में, या आई थिंक ये बजट में आप देख रहे हो ना, तो इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो मैं मिलता हूँ आपको अगले एपिसोड में। तो यही था आज का वीडियो। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो। मैं मिलूँगा आपको हमेशा की तरह अपने लाइव स्ट्रीम में।